हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आयशा और आज हम हल्दी वाला दूध बनाएं या फिर काढ़ा। चलिए 2 in 1 कर लेते हैं। जिन्हें सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए काढ़ा पीना बिल्कुल पसंद नहीं, उन्हें भी पीने में दिक्कत नहीं होगी। और जो लोग हल्दी वाला दूध शौक़ से पीते हैं उन्हें थोड़ा और मज़ा और ज़्यादा असर होगा। बस इसे सही से बनाना है और सही तरीके से पीना है, तो फिर देर किस बात की। चलिए इसे बनाकर देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने 200 ml पानी डाला है भगोने में। इसमें डालेंगे हम 1 इंच अदरक का टुकड़ा, अच्छे से कुचल कर डालें। इसे मैंने कद्दूकस करके स्टोर करके रखा हुआ था, तो जब भी यूज़ करना हो ज़्यादा परेशानी तो नहीं होती। अब साथ में हमें डालना है 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 1 चम्मच से थोड़ी ज़्यादा हल्दी। अगर कच्ची हो हल्दी तो और भी बढ़िया, या फिर आप आमे हल्दी भी डाल सकते हैं। साथ में हमें 4 लौंग लिए हैं और इन्हें हमें कुचल कर डालना है। तुलसी के 4 पत्ते लेंगे हम, इन्हें अच्छे से धोकर कट करके डाल लेंगे। अब मिठास के साथ गर्माहट के लिए इसमें हम 1 चम्मच गुड़ का पाउडर या फिर गुड़ डालेंगे। अब मैंने यहाँ पर 2 चम्मच डाला है। आप मिठास कम या ज़्यादा ज़रूर कर सकते हैं। थोड़ी मिठास अगर ज़्यादा होगी तो बच्चे भी बड़ी आसानी से इसे पी जाते हैं। इस काढ़े में हमने गुड़ डाला है, तो दूध के साथ अगर हम इसे उबालेंगे तो कई बार दूध फट जाता है। तो इस काढ़े को हम तकरीबन आधा होने तक उबालकर घटा लेंगे। साथ ही साथ दूध को भी अलग से उबाल कर रख लेंगे। अब देखिए ये काढ़ा तकरीबन आधा हो चुका है। अब इसे हमें पीना सही तरीके से है। अब इस काढ़े की ख़ास बात यह है, आप इसे कुछ देर पहले भी बना कर रख सकते हैं, फिर भी आप इसे गर्मा गर्म पी सकते हैं। अब वो कैसे? अब यहाँ पर देखिए दूध थोड़ा ठंडा हो चुका है, तो काढ़ा भाप उड़ाता गर्मा गर्म है। तो मैंने प्याली में थोड़ा सा दूध डाल लिया है। अब ये दूध क्या करेगा, इस काढ़े के तेज़पन को थोड़ा सा कम कर देगा। साथ में इसमें गुड़ भी तो है। तो दूध कितना लेंगे? 1/3 अगर हम दूध ले रहे हैं तो 2/3 हम काढ़ा लेंगे, यानी 1/3 दूध तो 2/3 काढ़ा। यहाँ पर काढ़े को मैंने छान कर अलग से रख लिया है। अब दूध तो हल्का गर्म है और काढ़ा उबलता है, तो इसमें हम जब दूध को मिलाएंगे तो इसका टेम्परेचर बिल्कुल पीने लायक हो जाएगा। आप बस 2 से 3 घूंट में इसे ख़त्म कर सकेंगे। अगर आप ये काढ़ा बच्चों के लिए बना रहे हैं तो दूध और काढ़ा 1:1 रखें। 3 घूंट में फटाफट इसे पिए, ओढ़ लपेट कर सो जाए। और ख़याल रहे रात के टाइम पर इसे ज़रूर पिए, और सुबह में देखिए काफ़ी हद तक आपकी खांसी, सर्दी, ज़ुकाम, बदन दर्द कम हो चुका होगा। अब सर्दी का सीज़न है तो थोड़ा बहुत ओढ़ लपेट कर रहें। बाहरी सर्दी से बचे, तभी तो कोई दवा अंदर से काम करेगी। सर्दियों में अपना ख़ास ख्याल रखें। साथ ही साथ ये मज़ेदार काढ़ा, सही में मज़ेदार काढ़ा कहें या हल्दी का दूध है, इसे पिए और अपनी सेहत का ख्याल रखें। और मैंने क्या कहा था, आप इसे बनाकर दिन भर के लिए भी रख सकते हैं। तो ये काढ़ा मैंने काफ़ी देर पहले बनाकर रखा था। इसमें अब हम डालेंगे गर्मा गर्म दूध, और ये बन गया हमारा इंस्टेंट हल्दी वाला दूध। तो बस इसे पिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो ये लाल बटन दबाकर आपको करना है इसे सब्सक्राइब। साथ में ये बेल यानी घंटी दबानी है, ताकि मैं जब भी कोई अपलोड करूं आपके फ़ोन की घंटी खुद ही बज जाए। सब्सक्राइब, लाइक, डिसलाइक सब फ्री है, कोई टेंशन नहीं है। तो लगे हाथ आप इसे लाइक कर दें, और लाइक और डिसलाइक के साथ आप कमेंट भी ज़रूर करें, ताकि कमेंट के ज़रिए हम एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएँ।